हेलो गाइस, अगर आप लोगों के पास डोमिनर 400 यूजी है और आपके चेन से बहुत ज़्यादा साउंड आता है, मतलब बैक से जो साउंड आता है, तो हम लोगों को लग रहा था कि वो मडगट का साउंड है या फिर गियर से मतलब जो एवीएस है उससे साउंड आ रहा है। तो हम लोगों ने बहुत जगह चेक भी करवाया पर पता नहीं चल रहा है कहाँ से साउंड आ रहा है। पर अभी हम लोग यहाँ पर लेकर आए हैं तो बोल रहे चेन स्लाइडर का दिक्कत है। तो अभी हम लोग चेन स्लाइडर चेंज करवा रहे हैं, तो दिखाते हैं अभी। तो अभी हम लोग यहाँ पे चेन स्लाइडर चेंज करवा रहे हैं, भैया चेंज कर रहे हैं। तो अभी हम लोगों ने चेंज करवा लिया और वाकई साउंड का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है। तो अगर आप लोगों का भी ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोग भी चेन स्लाइडर चेंज करवा सकते हैं। वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दें जिसके पास भी डोमिनर है। थैंक यू।